पता है नोबिता और डिक्की सुगी समाज वालों से मैं यही पूछना चाहता हूँ कि तुमको पता है अभी मध्य प्रदेश में क्या हुआ है? मध्य प्रदेश में 19 बच्चों की जान चली गई है खराब कफ सिरप पीने से। ठीक है, इसमें नाम तो डॉक्टर का आ रहा है कि उसने साइन किया है, ठीक है, लेकिन क्या इसमें हेल्थ मिनिस्टर नहीं शामिल है? क्या उसको ये पता नहीं है कि उसके जेब में पैसा नहीं गया है? भाई ये चीज़ जब तक तुम दिखाओगे नहीं, तुम बात नहीं करोगे, लोगों को पता कैसे चलेगा? तो जब वो दवाई आ रही है तो गवर्नमेंट से चेक होकर आ रही है, गवर्नमेंट का थप्पा लग के आ रहा है, गवर्नमेंट के जेब में पैसा जा रहा है। जा रहा है कि नहीं जा रहा है? अगर कोई कंपनी बोल रही है कि ऐसा ऐसा चीज़ हम ये करके दे रहे हैं, ठीक है, और मुंह बंद करने के लिए गवर्नमेंट उससे पैसा ले रहा है, तो इस चीज़ के बारे में अगर तुम बात करोगे, इस चीज़ को दिखाओगे, तो लोग आम लोगों की लाइफ की वैल्यू करेंगे। आज के डेट में तुमको बता देता हूँ, आम लोगों की लाइफ की कोई वैल्यू नहीं है। कीड़े मकोड़ों से भी बदतर है, समझ रहे हो? आम लोगों की लाइफ की वैल्यू कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम जियो मरो, उससे किसी को घंटा फर्क नहीं पड़ता, सबको अपनी जेब भरनी।